हेलो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों के लिए झटपट बनने वाले नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ। जब कभी आपके पास टाइम कम हो और कुछ सिंपल बनाने का मन करे तो आप ये रेसिपी बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और बनाना बहुत ही ईजी है। तो चलिए फ्रेंड, फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन